हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? इस आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का 13 Pro Plus डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का 13 Pro Plus डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स करूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन के लेके आते रहते हैं। कुछ सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल आपका रियल कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मेरे को जब से वीडियो स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, या हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई, इसके साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। या हमने मेरे को जब से वीडियो का स्पीकर का साउंड आना ऑटोमेटिक बंद हो जाए किसी भी वजह से, या किसी भी स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई, पानी चला गया, कुछ भी आपको लगता है स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं इस फोन को 100% फिक्स कराऊँ। तो चलिए कैसे आप मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको करना क्या है, आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सबसे नीचे अबाउट फोन का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मेरे को जब से अपडेट किया है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, या कोई और प्रॉब्लम आ रही है अपडेट करने के बाद, तो आपको करना क्या है, नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है। कभी कभी होता क्या, Realme के डिवाइस में अपडेट के साथ में बग आते हैं, जिसके समय काफ़ी सारे इशू दिखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही, साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बगैर प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स कर देते हैं वो। देन आपको ऊपर की साइड एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको नीचे आना, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऑडियो एडजस्टमेंट पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो बैलेंस। आपको चेक करना है कि लेफ्ट दिखा रहा है कि राइट दिखा रहा है। यहाँ से कर कह सकते हो, अगर आपके डिवाइस में 2 स्पीकर होते तो एक स्पीकर को बंद कर पाओगे, एक स्पीकर है तो उसे तो आप बिल्कुल ही बंद कर पाओगे। तो आपको चेक कर लेना कोई धोखे से सेटिंग वगैरह तो नहीं छिड़गी, ये लेफ्ट या राइट तो नहीं है। अगर लेफ्ट या राइट है तो प्रॉपर तरीके से आपको इसे बीचों बीच में कर देना, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। आप किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे यानी कि बीचों बीच में लगा हुआ है, फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको करना क्या है, एक बार इसे लेफ्ट या राइट कर देना और बीचों बीच में दोबारा से लगा देना। मतलब एक बार आपके हिला देना और दोबारा से बीचों बीच में लगा देना, अपडेट हो जाएगा। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, तो वो प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। फिर आपको सिंपली आना है बैक। जैसी बैक आओगी, इतनी सेटिंग करने के बाद आप किसी भाई का सवाल था कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई है, हमारे स्पीकर में पानी चला गया है, इसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। उसके लिए आपको एक गूगल पे जाना, किसी भी गूगल पे चले जाना ब्राउजर पे, और यहाँ पे आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे आप इतना सर्च करोगे क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर फर्स्ट नंबर पर, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे, ऊपर करना आपको, ये आपको बॉक्स दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ बाहर निकाल कर फेंक देगा। एक और चीज़, यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, तो आपको ऐड को हटा देना है। देखो ऐड आ रहे हैं, आपको इस बॉक्स पर ही ध्यान देना। हम गूगल पर हैं और वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, तो ऐड वगैरह दिखाई देंगे। चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी सब कुछ निकाल कर फेंक देगा, आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा। तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। एंड पता नहीं मुझे आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। एंड बाई चांस अगर आपको साउंड नहीं आया होगा, तो आप इस ट्रिक को फॉलो करोगे, स्पीकर प्रॉब्लम 100% है फिक्स हो जाएगा। मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है तो मुझे साउंड सुनाई नहीं दिया, अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। बाई चांस अगर नहीं आया हुआ है एडिटिंग में भी, तो ध्यान रखें, ऐसे आप ट्रिक को फॉलो करोगे तो आपका स्पीकर पूरी तरह से क्लीन साफ हो जाएगा। थैंक यू सो मच, बस इतना ही।